أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله کس زبان سے ہو بیان مدحہ خان اہل بیت مدحہ ہوئے مصطفیٰ مدحہ خان اہل بیت ان کی پاکی کا خدا پاک کرتا ہے بیان آیا یہ تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت اور ان کے گھر میں بے اجازت جبریل بھی آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں عز و شان اہل بیت حضرت امام قاسم جن وقت شہادت جو جام بگڑو کہنے بعد آج ہی نومی مجلس آئے حضرت سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ جی شہادت جی بارے میں تینجے بعد حضرت ماں زینب جلال اونان محمد انہی جی شہادت جی بارے میں انہی معصوم اسگر جی شہادت جی بارے میں بیان کریں میں چیتی کہ جن وقت یزیدی فوج ان امام حسن جلال حضرت امام قاسم کی جن وقت گیرے کرے ہنے جن وقت امام قاسم شہید تھیویا تہانے کربلا جی زمین پتے او منظر نسے میں آئے کہ امام حسن حسین جا چھوکر آئیے حضرت امام علی اکبر پنجے ابا جان وٹے نو اجازت گری رہے آئیے کہ ابا جان مکہ اجازت دیو تاکہ آن پر دین مطانو پنڈی جان کے قربان کرے چلیاں اے ابا جان مکہ رجا دیو تاکہ آن پر آتی پہلے بنی کرنے ان زمین مت شہید تھی بنا آخر کار امام حسین پنڈی فرزند کے تسلی دے کرنے چیتا کہ پتر علی اکبر آئی نہ ہونا بلکہ آن منا تو کہ ظالم مجھے خون جا بکھے آئیے مجھے خون جا پیاس آئیے اگر مکہ قتل کری ودہ تو تیہ پٹھے کوئی جنانے کی نہیں لہٰذا آؤں منا تو بلکہ آئیں نہ منا آخر کار امام حسین جن وقت پنجی فرزن کے حضرت علی اکبر کے ایچوں تیجے باوجود پر حضرت علی اکبر چہرے آئیے کہ ابا جان اگر ای یزیدی غلام ای یزیدی فوج اگر آن کے شہید کرے مجھے تا آن پٹیاتا زندہ رہنو یا سالہ کرے مناسب نہ ہے اسا آن اگر زندہ نہ رہ سکتا سی لہٰذا انشادت تی آئیں مکہ محروم نہ رکھو جنتے آجا جانے سار ساتھی قربان تیوی آئیے جنتے امام قاسم پر شہادت جام پیگنویو لہٰذا انشادت تی آئیں مکہ پر محروم نہ رکھو روایتیں جی اندر اچھے تو کتابیں جی اندر اچھے تو کہ امام علی اکبر ان گھر جا امام حسین جا اترا چاگلاوا کہ کڑے پنیڑوں نہ تھے وہ
केनी जी जिद कोई पूरी करे बिना आवे कोई हट पूरी करे बिना आवे यानी इतरा इमाम हुसैन जाई चागला वा के हजरत अली अकबर इनी जी उम्र है आयड़ो वाले जिनी जी उम्र है हजरत इमाम अली अकबर आयड़ो वाले जा नौजवान ही हजरत इमाम अली अकबर जिन वक्त वारम वार इसरार कहींदा रहा वारम वार जने पंडिया बाजान की चाहिए रहा कि मुखे इन शहादत महरूम न रखो आखिरकार इमाम हुसैन है पंजे इन फर्जंद के रजा डनो हजरत अली अकबर के रजा डनो उ अली हजरत हजरत अली अकबर ही है कि जिन के बारे में अचे तो कि हम शक्ल मुस्तफा ही है सुभान अल्लाह उ अली अकबर जिनके हम शक्ल मुस्तफा छे में अचे हम शबी है पैगंबर जिनके छे में अचे हो इमाम अली अकबर जिन वक्त पंजे अब्बा जान वटे रजा जिन वक्त मिली भी है तो गुरु मंजर हूं तो जरा विचारो ता खरा ख्याल ता करो कि आज पिंडे बच्चे के हैं खाली को छड़ी पाए या ता बीमार पाए तो कितना वावेला थे पैदा है कितनी मुसीबत जब पार पावा तो रोटी पैदा पर वो मंजर गुरु मंजर हूं तो जरा पंजा जान निसार साथी पर कुर्बान कर छड़े हो इमाम कासिम जी पर पिंडे बाज जी छोकरे जी पर कुर्बानी दे दनो हो त्रेडी जब भूखिया ही है प्यासा ही है नेत्र सुधी की मेहमान बने कर ने बोला में नहीं के आयो है अंते पुने जुलम चालू थे आई है वो करो मंजर हूं दो तेजे बावजूद पर इमाम हुसैन जी जात है सब्र जो पहाड़ बनी करे अने करबला जी जमीन मते उबाई है हजरत अली अकबर के जन वक्त इजाजत मिली हुई ते इमाम हुसैन ही है पंडे हाथे थी पंडे पुत्र के तैयार करे आई है पंडे हाथे थी पंडे पुत्र के तैयार कर रहे आई कड़े असलहा दे रहे आई कड़े नेजो दे रहे आई कड़े तलवार दे रहे आई फौलादी टोपी सर मते सजाए रहे आई आयड़ो वाली अली अकबर नौजवान हम शक्ल मुस्तफा हम शबी मुस्तफा के जिन वक्त इमाम हुसैन तैयार करिंदा हुंदा एडा जुल्म सितम तो पहले थी थिया पे आई ने मतिन हाने पुत्र यानी के वने तो किड़ी रीते तीरें जी बरसात में नेजे जी बरसात में यजीद जी घेरे जी अंदर पर हुसैन आज जी अजमत के सलाम है क्या सब्र जो पहाड़ बनी करे ने पिंडे पुत्र के तैयार करे रहा है करे कोई जो हम सरी किसी के क्या मजाल है जहां में हर लिहाज से हुसैन में मिसाल है ये हो चुका है फैसला ये हो चुका है फैसला न कोई दूसरा हसन न कोई दूसरा हुसैन है मेरा हुसैन है न कोई दूसरा हुसैन है हक हुसैन या हुसैन हक हुसैन या हुसैन बोलो हक हुसैन हक हुसैन या हुसैन हक हुसैन या हुसैन इमाम हुसैन जी साहब जिन वक्त हजरत अली अकबर के पंजे हथे थी सवार जिन वक्त कराए छो घोड़े मते जिन वक्त चढ़ाए छो आखिरकार इमाम अली अकबर वो जी खैमे में बेबी उबी हुई है उन्हीं के आखिरी सलाम अर्ज करे आई है आखिरी सलाम अर्ज करे ने जिन वक्त इमाम अली अकबर करबला जी जमीन में आता आया ये हम शक्ल मुस्तफा जिन वक्त जमीन मते आया ये जिन वक्त मैदान जंग में आया ये हजरत अली अकबर उन वक्त अची करें ने उन जालिमे की उन यजीदी के पुकारे करें ने पहली जो जुज पढ़ी दे आई है कह यजीदियो मुख्य और खोता ही क्या अली अकबर है या हुसैन जो छोकरो या अन अली जो पोत्रो या आओ हुसैन जो छोकरो या अली अकबर हुसैन जो छोकरो अन अली अली जो पोत्रो या तो अली अकबर चेता क्या यजीदियो जड़ा असा हुजूर थी करीब यून जड़ा असा रसूलुल्लाह थी करीब यून खुदा जी कसम इन जमीन मत एड़ो कोई करीब ना है हुजूर थी एड़ो कोई रसूलुल्लाह थी एड़ो कोई करीब ना है ओ शान असा जी आए इमाम अली अकबर अची करे करबला जी जमीन मत पहली जरूज पढ़े पर यजीदी मजान कोई जी मजाल ना है कि जवाब दे
कोई अचीला करे तैयार ना इतनी सुधी अली अकबर ललकार कर चाहिए अमर बिन साद के अमर बिन साद जिनके पर हालाइन में मुझे मुकाबले में हलाए चटू पर जिनी ते इमाम कासिम जो नजारो नहीं विकड़ो इमाम हसन के छोकरे जो कि किन रीते तलवार थी उन यजीदियों की फौज के चीरीदा कोई में मजाल ना है कि यजीदी मजानू कि एकड़ो अची ने करे ने कोई लड़ाई करे अली अकबर सामे लिहाजा जिन वक्त कोई ना आयो तो अली अकबर वली ललकारे करे ने उन यजीदी फौज की चेता कि हलायो जिनके पर हलायण में मुझे मुकाबले में हलाए छो आई जिन वक्त बई फेरा पर ललकार अने यजीदी में कोई में पर जरूरत न थी कोई में मजाल न थी तो हजरत अली अकबर सामे थी वनी करे ने फौज मत हमलो कयो यजीदी गुलाम मते यजीदी लश्कर मते सामे थी वनी करे ने जिन वक्त अली अकबर आए जिन वक्त हमलो करे हो तो इन रीते हमलो करे हो कि अगर कदे मैसरा की फौज मते हलिया तो यानी कि इनकी तलवार इन रीते चमकी थी कि दुश्मन जा गर्दन ही उड़ता वने था टुकड़ा थी वने था कदे मेमना की फौज मते इन रीते अली अकबर की तलवार हली थी कि जिन बाजू पर निकरे था तो फौज के चीरीदा वने था अने यजीदी फौज आखिरकार विचारे में अची वही कि लग तो अड़ो हो कि अली अकबर की तलवार जिन रीते हली नहीं है तो अड़ो लग दो कि अजाब इलाही जने उतरी आए यानी खुदा जो अजाब नाजिल थी वो है यानी खुदा तरफ से मार मिली रही हुई ना इन रीते अली अकबर है दुश्मन की गर्दन कपींदा उन यजीदी जो खात्मो इन रीते थी रो करबला की जमीन में थे आखिरकार अली अकबर ये त्रे डी जा भुख्या ये त्रे डी जा प्यासा ये तेजे बावजूद पर करबला की जमीन में थे ये मंजर ये नजारो डिसे में अचे तो के जिन बाजू पर अली अकबर निकरे था तो फौज की चीरीदा बने था यजीद गुलाम के कतल करींदा बने था आखिरकार त्रे डी जा मुखिया आई त्रे डी जा प्यास आई जिन वक्त यजीदी फौज जो खात्मो करे गणो तो पिंडे खैमे तरफ हले व्या इमाम हुसैन की खैमे तरफ हले व्या अने पुकारे करे ने पिंडे अब्बा जान के चई रही है कि या बताहू अल्लाह तस या अब ताहू अल्लाह तस ए अब्बा जान ए हुसैन मुके थोड़ो को पानी मिली वने ए अब्बा जान थोड़ो को पानी जो प्यालो मिली वने ताइया पड़ाऊ ताकत रखा तो वो दुश्मन में जानू यजीदी में जानू कितने की आऊ कतल कर सका तो किन वक्त अब्बा जान पंजे पुत्र हजरत अली अकबर अड़ो वरे जा नौजवान हम शबी मुस्तफा हम शकल मुस्तफा जिन वक्त पंजे अब्बा जान की बारगाह में ई अर्ज कयूं तो उन वक्त इमाम हुसैन आए पिंजी एकड़ी अंगूठी दिनों के पुत्र इनके मुँह में वजी गई पिंजी अंगूठी दिनों अने तसल्ली दिनों हौसलो वधायो के पुत्र पानी तो हेडा मौजूद ना है पर हाँ तो वो पानी पीजे कि जिनके जामे कौसर चे में अचे तो जे शाकी कौसर के हदे थी पीजे अने ई पानी जिन वक्त तू पी गिन तो तय पुटिया तो समूरी उन नहीं लगे वो पानी अड़ो है कि इन पानी के कोई पी गिने तो तय पुटिया उनकी कदे प्यास न थी लगे उनके जिनके जामे कौसर चे में अचे तो हजरत अली अकबर के जिन वक्त तसल्ली मिली वही जिन वक्त हौसलो जिन वक्त मिली वो तो पांचों हजरत अली अकबर पंजे खैमे ती निकरी करे अने यजीदी फौज सामे ललकारे करे ने चेता के ए अमर बिन साद ए सिमर जिनके पर हलाइन हुए मुझे मुकाबले में हलाए छो अमर बिन साद जिन वक्त नेरे इमाम अली अकबर की तलवार किन रीते हली रही है कि कई की यजीदी फौज में जानू कई के साथी के कतल करे वे तो अमर बिन साद पंजे जो कि मशहूर एक ताकतवर पहलवान है जिनको ना है तारिक जिनको ना है तारिक उनके हुक्म ने कह तारिक नेता करो ये आयो वाले तो नौजवान है अली अकबर ये पहले पढ़ा के कई पुकारे जडे कोई ना आयो नहीं सामे लड़ेला तो पिंड पांजी फौज सामे मुकाबलो करे हो इतनी सुधी के पाए कई के साथी के कतल करे वे तो आयो वरी पाछो अची करे ना के पुकारे तो आजी मर्दान की किड़ा भई है मशहूर बहादुरी जा जकी ठाठा मारे होता ना वो किड़ा भई आजी बहादुरी लिहाजा इन बच्चे सामे लड़ाई करो इन जो सर कलम कयो आके फलानी फौज जो अमीर बनाए छड़ी दो से इन रे त लालच मिले तो तारीख उन वक्त तैयार थी तारीख उन वक्त तैयार थी वो एतरी सुधी कि तारीख हाँ यानी पिंजी बहादुरी जो ठाठा मार दे कि यानी कि मुझे मुझे अड़ो तो कोई बहादुर ना है मुझे अड़ो कोई पहलवान ना है आ तो कई जंग लड़ी चुकी हुई कई कहीं के कतल कर चुकी हुई इन रीते जिन वक्त अली अकबर सामे तारीख आयो तो इमाम अली माकाम
जब फर्जन हजरत अली अकबर जिन जी रगे में हैदरी खून है, जिन जी रगे जे अंदर शहर खुदा जो खून दौड़ी रो है ना, वो इन रीते इन जालिम ते तारिक मते यजीदी गुलाम ते वार कर हो। पहले नेजे थी वो जालिम वार करें, तारिक आप उनकी वार के फैल कर छो, वो तलवारबाजी करें, घड़ी वार सुधी लड़ाई हारे, आखिरकार जो मशहूर पहलवान उन तारिक उन मते अली अकबर की तलवार इन रीते चप गई कि उनजा पर बोट कर दई वा। तारिक की गर्दन जिन वक्त तन थी जुदा थी वही, जिसम थी जुदा थी वही, तेजे बाद इनो पुत्र नेरे पिंड पे की हालत तो दौड़ी करे अने अली अकबर सामने आयो कि मुझे पे की तू कतल करे अली हाजा हाँ तो मुकाबले मोती कहो खब दो हाँ तो क्या कतल कही सही यानी बहादुरी थी पी बहादुरी मत गमन मारी कर जिन रीते पे आयो इन रीते ई पण आयो। पर अली अकबर रदी अल्लाह तआला उन्हीं जी तलवार जिन रीते हल्दी वही तो यजीदी फौज पड़ी चेमा ते मजबूर थी हुई कि अड़ो लगे तो कि अजाब इलाही नाजिल थी वो खुदा जो जन अजाब कि अची वो खुदा की मार कि पौधी हुई वो नजारो डे में अचे तो लिहाजा शी तारीख जो जिन वक्त पुत्र आयो है तो पुत्र जहाँ पड़ी अली अकबर बोट रखा छो उन तन थी सर जुदा कर छो तो तारीख जो बो पुत्र आयो तो उनकी हालत अली अकबर ईज हालत क्यों जरावार में उनके कतल कर छो तो हैदरे करार जो खून जिन की रगे के अंदर है शेर खुदा जो खून जिन की रगे के अंदर दौड़ी रो पंडी बहादुरी जहाँ वो कमाल अने वो जोर बतायो कि जे पर यजीदी आयो तो उनके जराक वार में यानी कि तरती तन थी सर उनको जुदा कर दो अने फौज माते कड़े निकरी वे आई फौज माते लड़ेला करे तो उन फौज के पर चीरी वेदो आयो। तो आखिरकार अमर बिन साद ही नेरे कि अगर इन रीते मुकाबलो रो तो पाँचा साथी कई का कतल थी वा यजीदी कई का मरी वा तो लिहाजा अमर बिन साद महकुम के हुक्म दिने कह महकुम तो वन हजार जो लश्कर खड़ी करे नहीं आड़ो वन जो नौजवान है इनको खात्मो कर। तो आखिरकार उन वक्त जैसे हजार जना हजार सिपाही बेगा मिली करें कोक नेजे जो वार करें कोक तलवार जो वार करें उन वक्त ये हम शबी मुस्तफ़ा है ये हम शक्ल मुस्तफ़ा ही है ये दुश्मन की घेरे के अंदर हजारें के घेरे के जन वक्त अची वही है तो नेजे जहाँ पर आपके वार थे नेजे जहाँ पर जख्म लगा तलवार जहाँ पर जख्म लगा एतरी सूदी कि आप पंजे घोड़े ते नीचे अची व्या अने एकड़ी सदा लगायो कि या अब ताहू अदरिकनी या अब ताहू अदरिकनी ए अब्बा जान मुझी खबर गनो ए अब्बा जान मुझी खबर गनो जन वक्त ई सदा है इमाम हुसैन जे कने सूदी पुगी इमाम हुसैन दौड़ी करने जिन वक्त आया वो हम शबी मुस्तफ़ा वो हब शक्ल मुस्तफ़ा अज उन करबला जी जमीन मते खून में लतपत पे आई अकबर से नौजवान भी रन में हुए शहीद अकबर से नौजवान भी रन में हुए शहीद हम शक्ल मुस्तफा को हमारा सलाम है मेहमान कर दिल बंदे दौड़ी करे ने इमाम हुसैन जी साहब जिन वक्त अची करे ने नेरे तो हम शबी मुस्तफा हम शक्ल मुस्तफा अज खून में वेजेला प्याई खून में लतपत प्याई इमाम हुसैन जी साहब पंजे फर्जंद के पंजे छोकरे के आयड़ो वाले जे अली अकबर के पंजे गोद में खड़ी करे पंजे हाथे में खड़ी करे अने खेमे में पुजायो खेमे में जिन वक्त पुजी व्या तो इमाम हुसैन हजरत अली अकबर जे चेहरे मथा नु खून साफ करे ला वठा उमटी साफ करे ला वठा हजरत अली अकबर उन वक्त अख खोले वदो अख खोले करे अने पंजे अब्बा जान इमाम हुसैन जो आखिरी दीदार करे गणो अने पाची अख बंद थे भी
आप जी रू अल्लाह की बारगाह में हाजरी देने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इमाम अली अकमकाम जब फर्जंद हजरत इमाम अली अकबर जिन वक्त शहीद थे विया तो करबला जी जमीन मते ई मंजर नेरे में अचे तो कि हजरत मां ज़ैनब रजी अल्लाह तआला नु इमाम हुसैन जी बारगाह में अचे ता अची करे ने अर्ज करे ता के बा हुसैन तो जी बहन तो वटी किंग मंगेला करे आवई है अने याद करो उडी जिन वक्त आखिरी वक्त वो पांजी अम्मी जान जो मां फातिमा तो ज़हरा जो तो उन वक्त अम्मी जान ही आके चो कि बेटा फातिमा जो ख्याल ज़ैनब जो ख्याल रखी जे भला याद करो आके वसीयत क्यों आके नसीहत क्यों बरामण करे हो कि तो जी बहन ज़ैनब है ए हुसैन इन जो ख्याल रखी जा इन के करे नाराज न कही जा। तो हजरत मां ज़ैनब रजी अल्लाह तआला ने अची करे ने चेहरे आई के बा हुसैन ने पांजे नाना जान दी हदीस पढ़ाए कि जड़े कोई मुसीबत अचे कदे कोई तकलीफ अचे तो सदको उतारे हो कि सदको है ये मुसीबत के खड़ी तो वने बलाए के खड़ी तो वने लिया जा आजी बहन ज़ैनब है अज आ वटी की मंगेला करे आवई है सदको उतारे ला करे आवई है। इमाम हुसैन चई रिया है कि बहन आई मंगो ता खरा भले च करबला जी जमीन मते आई भले पण घर थी बेघर आई मेहमान घरे बनाए करे ने सताए में आए हूं तेजे बावजूद पर कोशिश कहींदुस जिकी मंगीदा वहां के पेश कहींदुस आगे पाछो नहीं वारिया। हजरत मां ज़ैनब जिन वक्त पंजे बावट आनो ही सुनी गणो कि हां बा डनेला करे तैयार थई वे आई तो उन जो वक्त ऑन ने मोहम्मद के अकल करे ए ऑन ए मोहम्मद अची वनो ई ऑन ने मोहम्मद की रही है मां ज़ैनब जा छोकरा आई इमाम हुसैन जा बाणे जाई इनी जी उम्र दो वरे जी करीब है आई दो वरे जी आसपास इनी जी उम्र है और ने मोहम्मद जी बेन ज़ैनब मां ज़ैनब और ने मोहम्मद के अगल करे अने चेता के बा मुजी मुके आवट मंगण हुई है मुजो ई दिल चाहे तो के ई जकी बलावा ने मुसीबत आवी विन ता मतानु मुजे इन बो पुत्रे के आऊं यानी के सदको करे छरिया। हजरत ओना ने मोहम्मद जिन वक्त आया हजरत मां ज़ैनब इमाम हुसैन के चेहरे आई के बा हुसैन एकड़ो वक्त एड़ो हो के आई आऊं नडी वई से उन वक्त पांजी अम्मी जान मां फातिमा ते ज़हरा मुके ई पण चयो के एकड़ो वक्त एड़ो अची दो अजे बा मते इमाम हुसैन मते के उन वक्त ना जा अब्बा जान अली हुंदा ना बा हसन हुंदा ना जा नाना जान हुंदा ना आ हुंदी से उन वक्त आई नी जे साथ हुंदा ता वहां के बराबर कहया थी ज़ैनब के आजे बा हुसैन मते ई वक्त अचे तो उनी जी हिम्मत बंधाई जा उन्हीं जो हौसलो आगड़ वधाई जा यानी कि उन्हीं जा उन्हीं जो पूरी तरह से साथ दी जा। लिहाजा मुंहटे कोई नौजवान ता ना पुत्र पड़ी दो वरे जी करीब नी जी उम्र है ओना ने मोहम्मद ई मुजो दिल चाहे तो क्या हम मथानो सदको करी चढ़िया आ मजा मथानो नी के पर कुर्बान कर चढ़िया। आखिरकार मां ज़ैनब जिन वक्त घणो इसरार कयो तो उन वक्त आए इमाम हुसैन रजा दे दिया जिन वक्त आउना ने मोहम्मद की रजा मिली भी मां ज़ैनब जिन वक्त आउना ने मोहम्मद की रजा गनी ननो तहां हजरत मां ज़ैनब आउन की तलवार दिएता मोहम्मद की तलवार दिएता उन मां मते लखों ने करोड़ो सलाम कि सर से चादर छिन गई लेकिन नजर उठी नहीं सर से चादर छिन गई लेकिन नजर उठी नहीं हजरते ज़ैनब तुम्हारी
पर्दादारी को सलाम, हजरत ज़ैनब तुम्हारी पर्दादारी को सलाम। शाह सवारे करबला की, शाह सवारे को सलाम, शाह सवारे करबला की को सलाम। नेज़े पे कुरान पढ़ने हजरत माँ ज़ैनब औना ने मोहम्मद की तलवार नहीं करे ने गुरु चेहराई उ मंजर ताने रहो करबला जी जमीन वाते केड़ो हुंदो। हजरत माँ ज़ैनब औना ने मोहम्मद की तलवार नहीं करे ने चेहराई ने रो पुत्र एनी ते तलवार लई जा, ही लई जा, ही तलवार लई जा। आखिरकार हजरत माँ ज़ैनब इनी बच्चे की औना ने मोहम्मद के घोड़े माथे सवार करो। रिवायत में अचे तो कि इमाम औना ने मोहम्मद जिन वक्त घोड़े माथे सवार थी था तो घोड़े में जी पग रखी जो अचिन इन माथे इन पग पन रहा यानी इतनी उम्र है नी, इतनी उम्र है नी कि पग पर सरखा न था। आखिरकार माँ ज़ैनब चेहरे आई कि पुत्र जल्दी हल्या वनो वरी कदा तुझे मामा जी दिल में मोहब्बत पैदा थी ना कि रोके न गने वरी मोहब्बत पैदा थी प्यार पैदा थी ना कि रेवन लाडी अड़ो न बने लिहाजा जल्दी बनो मामा जान मथानू दीन मथानू पिंडी जान के कुर्बान कह छे। आखिरकार औना ने मोहम्मद जिन वक्त करबला जी जमीन मथे भुगाई तो जालिम तो अड़ा जालिम वा यजीदी कि कदे कोई मथे रहम न खेंदा वा कदे कोई मत रहम न खेंदा वाणी जो तो ख्याल हो कि या तो बैत करो या तो मरे ला कर तैयार थे वनो। जिन वक्त ही बच्चा ज़ैनब जा लाल जिन वक्त औना ने मोहम्मद करबला जी जमीन मथे भुगाई तो जालिम चारों तरफ से घेरे करे ने आखिरकार अड़ो वार करो कि औना ने मोहम्मद ई पर शहादत जो जाम पी दो इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। जालिम एतरो जुल्म कईंदा आया, जुल्म कईंदा आया पर अल्लाह तबारक व तआला जी बारगाह में इनी जो अड़ो मकाम रखे में आयो है अहले बैत जी शान रखे में आई है कि अल्लाह ताला कुरान मजीद के अंदर इनी जी शान बयान करिंदे ने चे कि इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुमुर रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तदहीरा। अल्लाह ताला ने जी शान और अजमत कैडी रखे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज ने मुझो आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जगह जगह मते नी जी शान बयान कहिंदे रहा। हजरत अल्लामा नस्फी रहमतुल्लाह अलैह वाकयात लिखे था हजरत अल्लामा नस्फी रहमतुल्लाह अलैह इन गाल के लिखियो कि हजरत इमाम हसन अने हुसैन एकड़ी मर्तबा तख्ती लिखियो पाठी लिखियो जिन वक्त पाठी लिखी गणो तख्ती लिखी गणो यानी समझाइण हुई है कि यजीदी उदा जुल्म कईंदा रहा पर खुदा जी बारगाह में इन जो मकाम कहो है इन वाकियात आगे खबर पौंदी कि हजरत इमाम हसन अने हुसैन एकड़ी मर्तबा तख्ती लिखी गणो पाटी लिखी गणो तारे एकड़े बाजू इमाम हुसैन चे वटा के मुजा अक्सर खास आइए एकड़े बाजू इमाम हसन चे वटा के मुजा अक्सर खास आइए तेरे बोए बात तकरार कयो तो फैसलो कराए ना करे पंजे अब्बा जान हजरत अली शेर खुदा वटी व्या के अब्बा जान अने अली शेर खुदा की रही है जिन्हें जे बारे में हुजूर ही फरमाई है कि अना मदीनतुल इल्म वाली उन बाबू हाँ कि अगर हम इल्म जो शहर ही हाँ तो अली उन जा दरवाजा आई है जो वड़ा वड़ा फैसला करे वराई है केर अली शेर खुदा जी जात है। पर जिन वक्त इमाम हसन अने हुसैन जिन वक्त पंडे अब्बा जान हजरत अली शेर खुदा जी बारगाह में पुगाई है तो हजरत अली शेर खुदा ने रही था कि इमाम हसन चई रहा है कि मुझा अक्सर खास आई है इमाम हुसैन चई रहा है कि मुझा अक्सर खास आई है तो हजरत अली शेर खुदा विचारिए कि अगर हसन के चा कि आजा अक्सर खास आई है तो हुसैन के माठो लगी बंदो अगर हुसैन के चा कि आजा अक्सर खास आई है तो हसन गमगीन थी बंदा लिहाजा हजरत अली शेर खुदा फैसलो ना करिए बुरी ना करे कि इन बॉय में जानू कोई जो दिल ना टुटनो खपे यानी कि जालिम ता जुल्म कईंदा रहा यजीदी पर हनी
नेक बंदे यानी अमीरुल मोमिनीन हजरत अली शेरे खुदा जी बारगाह में, माँ फातिमा ज़हरा जी बारगाह में, पंडे नाना जान जी बारगाह में, इतनी सुधी के खुदा जी बारगाह में नहीं जो कहो मकाम है इनके इनहरी गनो हजरत अली शेरे खुदा फैसलो न कायो कोला के ख्याल आयो कि हसन के चा गां जा अक्सर खासा ही तो हुसैन गमगिन थे विंदा, हुसैन के चा गां जा अक्सर खासा ही हसन गमगिन थे विंदा। लिहाजा अली शेरे खुदा चंदा के बनो उन जो फैसलो अमी जान वटे कराए गनो, आजी अमी जान वटे कराए गनो। अने दौड़ी दौड़ी करे ने हजरत इमाम हसन अने इमाम हुसैन पिंजी अमी जान जी बारगाह में जिन वक्त पुगा हिए तो अमी जान के अची करे ने चेता के अमी जान आई फैसलो करे दियो के कैंजा अक्सर खासा हिए। अमी जान पर नजर करिए था, मा फातिमा ज़हरा पर नजर करिए था कि अगर हसन के चा के आजा अक्सर खासा हिए तो हुसैन नाराज थे विंदा, अगर हुसैन के चा के आजा अक्सर खासा आइए तो हसन नाराज थे विंदा। यानी बोए बात अकरार करे जाइए हसन चाह रहे हैं कि मुझा अक्सर खासा आइए, हुसैन चाह रहे हैं कि मुझा अक्सर खासा आइए। मा फातिमा ज़हरा पर नह रहे हूँ कि अगर इन्हीं के चा हसन के चा के आजा अक्सर खास आइए तो हुसैन नाराज थी विंदा, अगर हुसैन के चा के आजा अक्सर खास आइए तो हसन जो दिल टुटी पवंदो। लिहाजा मां फातिमा ज़हरा पर फैसलो न था कई चेता पुत्र विनो इनजो फैसलो आजे नाना जान वटे कराए गनो। सुभान अल्लाह, इनजो फैसलो आजे नाना जान वटे कराए गनो। तो इमाम हसन अने हुसैन दौड़ी करे ने पंजी नाना जान वटे जल्दी जल्दी पुगा। तो इमाम हसन दौड़ी करे ने अची करे ने चेता के नेरोता करा नाना जान इन में असा बोजी तख्ती में फैसलो करे लो, इन पार्टिया में फैसलो करे लो कि अक्सर कंजा खासा आइए। तो हुजूर नेरी है तब बचे की एकड़े बाजू हसन जिद करे रहे कि मुझे मुझे अक्सर खासा आइए, एकड़े बाजू हुसैन जी रहे कि ना नाना जान मुझे अक्सर खासा आइए। तमाम दुनिया जा फैसला करे वारा आज ने मुझे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नेरी है था कि अगर हसन के चा कि आजा अक्सर खास आइए तो हुसैन जो दिल टूटी पवंदो, अगर हुसैन के चा कि आजा अक्सर खास आइए तो हसन के माठो लगी वेंदो। लिहाजा हुजूर कुर फरमाइए था समझी में अचे तो सुभान अल्लाह चो हुजूर फरमाइए था कि इन जो फैसलो था आऊं नहीं कहिया बल्कि इन जो फैसलो था तमाम फरिश्ते जा सरदार जिब्रील कहिंदा, तमाम फरिश्ते जा सरदार जिब्रील कहिंदा बल्कि इन जो फैसलो आऊं पर नहीं करिया। जिन वक्त हुजूर ही चुन तो उन जो वक्त अल्लाह ताला जे हुक्म थी हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अची करे उबा रही हुआ। जिब्रील अलैहिस्सलाम चेता के या रसूल अल्लाह इन जो फैसलो त आऊं पर नहीं करे सकिया बल्कि इन जो फैसलो त खुदा कई दो, इन जो फैसलो खुदा कई दो। गाल केतरी है, गाल खाली एतरी जाए कि इमाम हसन जी राइटिंग कासी है कि इमाम हुसैन जी राइटिंग कासी है बोए में जानू अक्सर कहें जा खासा ही इतनी गाल है पर किरा पुगी है। अली शेर खुदा फैसलो न कयो है जन्नती औरतें जी सरदारी मां फातिमा ज़हरा ये पर फैसलो न कयो। अरे तमाम नबी जा सरदार ही है ऊपर फैसलो न कयो, तमाम फरिश्ते जा सरदार ही है ऊपर फैसलो न कयो। आखिरकार फैसलो कन वटे भगो है जिब्रील चाहता कि इन जो फैसलो आओ नहीं कही बल्कि इन जो फैसलो खुदा कही दो। अने अल्लाह ताला मुके हुक्म दने है कि वन जिब्रील जन्नत में जानो ओकरो सफरजन खड़ी है अने सफरजन जिन तख्ती माते तू फगाई ने जिन तख्ती माते ई सफरजन पौंदो ने उन जा अक्सर खासा हुंदा अने फैसलो आम कही दो से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम उन वक्त बोए तख्ती के बोए पार्टी के नीचो रखे हो अने सफरजन के हथ में जले रखे हो। जिब्रील अलैहिस्सलाम अने सफरजन के छड़े वारा आई है अने फैसलो केर करे वारो है खुदा फैसलो करे वारो है के इमाम हसन जा अक्सर खासा ही के इमाम हुसैन जा। जिब्रील अलैहिस्सलाम जेड़ो इन सफरजन के मथे थी नीचे भगायो ना तो विच में जाती बो टुकड़ा थई ना अर्धो अर्धो बो मथे छड़े यानी खुदा ता खुदा ताला जी जात उए पड़ी गवार न करें कि इमाम हसन या हुसैन इन्हीं बॉय मजान कोई रंजीदा थिए बॉय मजा थी कोई गमजादा थी मने ये खुदा जी जात के पन यानी कि गवार न हो तो अल्लाह ताला जी जात फैसलो ही करें कि बॉय माते अर्धो अर्धो चीर कर नहीं सफर जन छड़े हुआ है खुदा ताला जी जात ये फैसलो करे कि इमाम हसन जा अक्सर पर खास आई है अने हुसैन जा अक्सर पर खास आई तो यानी कि ई मकाम कह जो है ई मकाम है हजरत इमाम हसन अने हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हुम तो यानी जालिम ताऊ जुलम कहीं दा रहा
पर खुदा जी बारगाह में नहीं जो ये मकाम आए कि अल्लाह ताला जी जात पर ही करे गवारा न करे कि इमाम हसन नाराज थे बने या हुसैन नाराज थे बने। बस इधर जमीन से आसमां तक हुक्मरानी है मोहम्मद की, हुसैन इब्ने अली ऐसी निशानी है मोहम्मद की। हुसैन इब्ने अली के सर कटाने का ये मकसद था, कटा के सर को उम्मत बख्शवानी है मोहम्मद की। इतरो मकसद वो इतरेला करे इमाम हुसैन जी जात उन करबला जी जमीन मत आया ही कुरेला दीन के बचायला करे। आखिरकार जिन वक्त इमाम अली अकबर जी शहादत थी वही जैनब जा लालिए और उन्होंने मोहम्मद जी शहादत जिन वक्त थी वही आखिरकार हजरत अली असगर जी अम्मी जान नेरों के इमाम हुसैन जी जात है हर करबला जी जमीन मत मनीला करे तैयार है, यानी दुश्मन सामने लड़ेला करे तैयारी करे रे आइए। हजरत अली असगर जी माँ पंडे मासूम बच्चे के 6 महीने जिनी जी उम्र है उन मासूम बच्चे की खड़ी करे अने इमाम हुसैन जी बारगाह में अचे था। अने मकसद ही वो अने कारण ही वो कि 3 डी जा बुखिया आई है 3 डी जा प्यासा आई है इनकी वजह थी माँ जो दामन पर सुखी चुकी हुआ है। इतला करे इमाम हुसैन जी बारगाह में मासूम असगर के खड़ी करे नैनी जी माँ अचे था कि मुझे सरदार ताज आई नी जालिम वटे वनो यानी कि चो कई मासूम असगर प्यास के कारण तड़पी रही है जबान पंडी बारा करी रही है अगर इनके अंबू कतरा पानी दे दींदा तो अड़ो तो है ना कि तलवार खड़ी गेंद अड़ो तो है कि तलवार खड़ी गेंद मासूम है 6 महीने इको तलवार तो खड़ी गई नहीं गिने लिहाजा यानी कि यजीद वे खड़ी बनो तो इमाम हुसैन की जात पंजे खैमे में जानू मासूम असगर के खड़ी करे निकरिया मासूम असगर के खड़ी करे अने इमाम हुसैन जी जात यजीदी फौज के ललकारे करे ने चई रियाई कै अमर बिन साद ए सिमर नेरो मासूम बच्चो है 6 महीने जो है यानी कि अगर इनके बू कतरा पानी दी दींदा तो यानी प्यास थी जिकी तड़पी रही है इनकी प्यास बुझी वी यानी कि इनमें समझेला ही मिले तो कहड़ो ना भला कि नेरो इमाम हुसैन पानी मंगे था ना इनके इन रीते नेरी जा कि जिन रीते हुजूर इमाम हुसैन के उन शहीद है जी लिस्ट डनो एकड़ो वक्त अड़ो वो जे वायदो पूरो करे वरावन हुजूर इन की लिस्ट डनो हो कि ही शहीद थींदा ही शहीद थींदा तो उन लिस्ट के अंदर दीन के बजाय जी खातिर मासूम असगर जो ना लिखल है। सुभान अल्लाह मासूम असगर जो पर ना लखल है तो जकी घोड़े माथे चढ़ी करे ने वनी वनी सकदा वन इनके इमाम हुसैन घोड़े माथे चढ़ी करे ने हलायो अने मासूम असगर 6 महीने जो है इनके इमाम हुसैन गोद में खड़ी करे ने आए गोद में खड़ी करे ने आए चई रहे हैं कि इन बच्चे के पानी लियो तो एड़ो ना है कि तलवार खड़ी गंदो तो मासूम है 6 महीने जो है एको तलवार तो खड़ी नहीं गनी इमाम हुसैन की जात ये मासूम असगर ला करे उन बीबिया की गुजारिश मत उन माँ की गुजारिश मत माँ की अर्ज मत हजरत माँ जैनब बहन की अर्ज मत जिन वक्त ई यजीदी के चो तो उन्हीं जालिम में जानू जालिम जिनो ना वो सिमर जिनो ना है सिमर वो सिमर अमर बिन साद पंडे हुक्म डने पंजो साथी है जी हुरमला एन हुरमला के हुक्म डने यानी कि अड़ो तीर हलाए जी वो तीर वे वो तीर यानी कि आई नेरो करबला जी दास्तान में थी तो तीरू इन बो टाइप जावे था तीर है तीर बो टाइप जावे एकड़ो तीर अड़ो है कि मारू है कि मारे में अच्छी एकड़ो तीर अड़ो है कि मारू है कि मारे में अच्छी एकड़ो तीर अड़ो हूँ कि जनावर मत हलाए में अच्छी यानी कि उनकी चामड़ी जाड़ी हुई तो उनजो वाली तीर अलग हुई जनावर जो तो हुरमिला जिन वक्त इमाम हुसैन की जात मासूम असगर के खड़ी कर आए तो जालिम हुरमिला अड़ो तीर हलाए जनावर के मारे में अची दून अड़ो तीर हलाए मासूम असगर के गर्दन में जानू थी कर इमाम हुसैन की बाह में लगू जिन वक्त इमाम हुसैन मासूम असगर के इन गर्दन में जानू जिन वक्त तीर कढ़ायो तो खून जा फवारा जारी थी वे आसमान पर उन वक्त काप दो हों पर इमाम हुसैन एताजदारे करबला आजी शान मते दीन के बचाए मते कुर्बान बनो इमाम हुसैन जी जबान में जानू उन वक्त पे अल्फाज निकरदा हुंदा कि खुदा वंदे जहां
मकबूल हो मेरा ये नजराना। खुदा वंदे जगा मकबूल हो मेरा ये नजराना। इलाही तो मंजूर फरमाना। आखिरकार इमाम हुसैन दी जात मासूम असगर के पंजे खेमे में खड़ी हुआ। बीवी सोचे थी विचारिये थी अने गाल कही थी कि लगे तो मासूम असगर के पानी मिली हुई है नेरो जी रोने जी आवाज न थी अचे। लगे तो यजीदी के निमत रहम अची वो है नेरोन जी रोने जी आवाज न थी अचे। इमाम हुसैन उन वक्त खड़ी कर आया बीवी जिन वक्त मासूम असगर जी हालत ने रहो तो मां ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला ने उन वक्त बेहोश दे कर छड़ी पिया एतरे सुधी कि मासूम असगर जी मां ये उन जहाँ ये हाल ये कि पंजे पुत्र के गले लगाए करे निरोई रहा ये इन रीते मासूम असगर जी शहादत दिए थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अजादारो नहीं अब्बात का वाक ये है मातम कार सलवात का वाक। पढ़ो तुम फातिहा रूहे नबी पर अली पर और औलादे अली पर। पढ़ो सलवात पर शाहे हुदा तुम उठाओ सिद्क दिल दस्ते दुआ तुम। खुदा बंदा बहा के खून शबीर के मारा है जिसे बेजुल्म तकसीर। इलाही वास्ते सत्तर दो तन के इलाही वास्ते उनके महन के। जो है इस मजलिसे मातिम का बानी वो पावे मुद्दुआए दो जहानी। रहे उस पर करम शेरे खुदा का मिले साया लिवाए मुस्तफा का। हर एक बीमार को जल्दी शफा हो जिस पर दैन जल्दी से अदा हो। मुसाफिर जो है वो घर बार पहुंचे सलामत हज और ज़वार पहुंचे। اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي والمرشدي والجميع المؤمنين مؤمنات مسلمين مسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلاة وسلام कर बना के जानिसारों को सलाम। फातिमा जहरा के प्यारों को सलाम। कर बना के जानिसारों को सलाम। फातिमा जहरा के प्यारों करबला तेरी बघारों को सलाम। करबला तेरी बघारों को सलाम। जानी सारी के नजारों को सलाम। करबला
Assalamualaikum.